ये नजर, ये नियाज, ये मीराज, ये क़याम, ये सलाम, ये उर्स, ये कागर, ये चादर, ये अगरबत्ती, ये मोमबत्ती, ये फातिहा, ये दरूद, ये खिचड़ा, ये मरीदा, ये हलवा, ये शरबत, क्या है? क्या है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लोग कहते हैं नाजायज है, उनसे पूछिए क्यों नाजायज है? क्या हुजूर के जमाने में नहीं था इसलिए नाजायज है। उनसे कहिए कि हुजूर के जमाने में तो आप भी नहीं थे, कि आप भी नाजायज है।